KSP TV. Today we're back with our next episode of Grandma's Special Series, and that's my mother-in-law Jyoti. Hello everyone. And this is by far my favorite series because we get to know so many ancient home remedies, so many seasonal foods that get passed on from one generation to the other. And that's exactly why I have her, and it really helps. So mom, आज हम क्या बनाने जा रहे हैं? आज हम बनाएंगे सौंठ की गोलियां जो बच्चों में बार बार होने वाली सर्दी और खांसी को कम करती है और खास करके आफ्टर डिलीवरी महिलाओं के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। राइट, और मैंने ये सब ट्राई किया हुआ है, सो यू शुड ऑल्सो ट्राई इट। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सौंठ की गोलियां बनाने के लिए 2 चम्मच घी गरम करके बारीक किया हुआ 3-4 चम्मच गुड़ डालें। हिलाएं। गुड़ के पिघलते ही तुरंत, याद रखें तुरंत ही 5-6 चम्मच सौंठ का पाउडर डालना है। अगर आप तुरंत पाउडर नहीं डालते हैं तो सौंठ की गोलियां कड़क हो जाएगी। गैस बंद करें। हल्का ठंडा होने पर उसकी छोटी छोटी गोलियां बना लें। आपकी सौंठ की गोलियां तैयार हैं। For more recipes, conversation, DIYs for kids, don't forget to subscribe to our channel and hit the bell icon so you never miss a video from kidstoppress.com.